तो मैं आपको 2-3 कविता सुनाऊँगा और ज़्यादा झेलना नहीं पड़ेगा क्योंकि मेरी कविता बहुत संक्षिप्त होती है, बहुत छोटी होती है। तो पहली जो कविता है, मैंने अपना बहुत सारा समय दिल्ली शहर में बिताया है और वहाँ की जो ज़िंदगी है, उसी के बारे में मैंने लिखा है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सुबह-सुबह दूध वाला 1155 की घंटी बजा-बजा कर लौट जाता है, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मिस्टर एंड मिसेस एंथनी के बंद घर में कुत्ता दिन भर भौंकता रहता है, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। गुप्ता जी का बेटा 1 हफ्ते से स्कूल छोड़ घर बैठा है, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। बिट्टू की नानी पांव घसीटते घसीटते पार्क जाती है, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। मुंजाल साहब की बेटी अपने ही घर के सामने फ्लैट में रहती है, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। 1275 की आंटी 1276 के अंकल के साथ 1 हफ्ते से रह रही है, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। आहूजा साहब की इकलौता बेटा 5 साल से अमेरिका से मिलने नहीं आया, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। भाटिया अंकल की लाश 4 दिनों तक फ्लैट में पड़ी रही, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ा। मैं इस शहर में रहूं या नहीं, मुझे भी अब कोई फर्क नहीं पड़ता। अब एक चीज से मैं बहुत परेशान रहता हूँ, चाहे दिल्ली में रहूं, चाहे यहाँ रहूं, चाहे गांव में रहूं, वो है शोर से। बहुत ज्यादा, शायद मेरे इतना कोई और परेशान नहीं रहता होगा। तो शीर्षक है कोलाहल। जब पहली बार धरा पर पैर रखा तो चारों ओर कोलाहल था। शायद अनजाने में जन्म ले लिया कोलाहल में। पता होता तो ईश्वर से मांग लेता कुछ पल कोलाहल रहित। अब तो नींद भी खुलती है कोलाहल में, दिनचर्या भी बीतता है कोलाहल में। ना जाने क्यों झुठलाता रहता हूं खुद को कि कोलाहल का भी कभी अवसान होगा। अब तो तन्हाई में भी कोलाहल ही सुनाई देता है। मैं और मेरे जैसे संतप्त रहते हैं इस कोलाहल में। कोलाहल में जन्मा हुआ, कोलाहल में मर जाऊंगा, अंत में बचेगा तो सिर्फ कोलाहल। एक और आखिर में सुना रहा हूं। एक हत्या हुई थी कुछ महीने पहले, उसी के संदर्भ में है ये। मनुष्य तुम पशु ही रह गए। मनुष्य तुम मानवता की ओर कदम बढ़ा चुके थे। पाषाण युग से भी आगे निकल चुके थे। पाषाण युग, स्टोन एज। फिर कैसे खेल बैठे अपने ही खून से होली। हत्या तो तुमने किया है अपने ही विवेक का। मैं क्या ही बोलूं, तुम पाषाण युग से आगे निकल चुके हो। ये मेरा भ्रम था, उस भ्रम को आज तोड़ दिया तुमने। मनुष्य तुम पशु थे, पशु हो, पशु ही रह जाओगे। शर्म तो आएगी ही मुझे, पर मैं बोलूंगा जरूर। धन्यवाद।